हेलो फ्रेंड्स, किरण's टेक एंड टेस्ट में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। मेरे चैनल के नीचे दिए हुए रेड बटन सब्सक्राइब को दबाएं, साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं। फ्रेंड्स लाइक बटन को जरूर हिट करें। फ्रेंड्स आइए फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं कन्वेक्शन मोड पर केक, चॉकलेट वाला चॉकलेट केक, जो कि कन्वेक्शन मोड पर हम बेक करके बनाएंगे। इससे पहले मैंने माइक्रो मोड में केक बनाया था, जो मैं वीडियो पहले अपलोड कर चुकी हूँ। आज हम कन्वेक्शन मोड पर बेक करेंगे। देखिए हमने क्या लिया है। 200 ग्राम मैंने मैदा लिया है। 200 ग्राम मैदे के लिए 125 ग्राम चीनी ली है। 100 ml ऑयल लिया है। ऑयल कोई भी ले सकते हैं, वेजिटेबल ऑयल। 1/4 चम्मच बेकिंग सोडा, 1 पिंच नमक, 1.5 चम्मच बेकिंग पाउडर, 1/2 आधा चम्मच सिरका लिया है, एसेंस, वनीला एसेंस, चॉकलेट पाउडर, बटर में हम चॉकलेट पाउडर डालकर मिक्स करके इसके लिए क्रीम तैयार करेंगे। दूध रिक्वायरमेंट के हिसाब से लेंगे, वैसे मैंने 1 कप दूध लिया है। रेजिन्स, थोड़ी सी जैम और चॉकलेट चिप्स थोड़े से ले लेंगे, चॉकलेट को काट लेंगे। और वाइट चॉकलेट, मिल्क चॉकलेट जो होती है, थोड़ा उसको ले लेंगे। इससे हम केक को गार्निश करेंगे, थोड़ा सा बीच में डालेंगे। सबसे पहले हम मैदा, बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर और साल्ट और चॉकलेट पाउडर, इन सबको, ड्राई इंग्रेडिएंट्स को सबको मिक्स करके अच्छे से छान कर मिक्स कर लेंगे। और स्पून से भी बहुत अच्छे से मिलाते हुए मिक्स करेंगे, क्योंकि इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, तभी केक जो है प्रॉपरली फ्लफ़ी बनता है, स्पंजी बनता है। बेकिंग पाउडर डाल लेते हैं। इसमें हम बेकिंग सोडा डाल रहे हैं, इसीलिए हमने इसमें वाइट सिरका जो लिया है, उसको एक्टिवेट करने के लिए एसिड की ज़रूरत होती है बेकिंग सोडा को। चॉकलेट पाउडर डालेंगे 4 चम्मच। चॉकलेट पाउडर के साथ आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी 1 टीस्पून कॉफ़ी पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं कॉफ़ी पाउडर नहीं डाल रही हूँ। मैं सिर्फ मिल्क चॉकलेट पाउडर जो होता है वो यूज़ कर रही हूँ। इसके साथ चॉकलेट केक में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और बच्चों को चॉकलेट का टेस्ट तो आप जानते ही हैं, वैसे ही बहुत पसंद होता है। और जो हम इसमें गार्निश के लिए या केक बैटर में जो डालेंगे, जैम, चॉकलेट और किशमिश, ये सब भी बच्चों को बहुत पसंद होती है, इसीलिए मैंने ये लिए हैं। आप चाहें तो इसमें पूरी तरह से ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, काजू, पिस्ता, बादाम, कुछ भी डाल सकते हैं, वट एवर यू लाइक। ड्राई इंग्रेडिएंट्स को स्पून से मिक्स करते हुए अच्छे से छान लेंगे हम। इसके बाद मिक्स करेंगे हम वेट इंग्रेडिएंट्स, दूध, चीनी, ऑयल, जिससे कि हम फिर इन दोनों को मिक्स करके एक सॉफ्ट बैटर तैयार करेंगे। स्मूथ बैटर, बहुत हार्ड नहीं करना है, जो कि हमें ना ही बहुत रनिंग कंसिस्टेंसी का करना है। आप देखेंगे वो किस तरह का करना है। अभी हम उसको मिक्स करेंगे। उससे पहले अब हम केक टिन को रेडी करके रखेंगे और माइक्रोवेव को प्री हीट के लिए हमने स्टार्ट करना है। माइक्रोवेव्स में सब में प्री हीटिंग का अलग अलग सिस्टम होता है। किसी में प्री हीट के लिए अलग से बटन दिया रहता है और टाइमिंग का भी दिया रहता है, लेकिन मेरे माइक्रोवेव में ऑटो टाइमिंग है। उसमें जैसे ही हम कन्वेक्शन बटन को प्रेस करते हैं और स्टार्ट करते हैं, तो माइक्रोवेव, जो मेरे पास माइक्रोवेव है सैमसंग का, वो ऑटो स्टार्ट हो जाता है प्री हीट के लिए। उसके बाद ऑटोमेटिकली टाइम स्टार्ट होता है उसमें कुकिंग का, बेकिंग का। लेकिन कई माइक्रोवेव में ये दोनों चीज़ें अलग अलग रहती हैं। प्री हीट का अलग बटन होता है और स्टार्ट उसका बेकिंग के लिए टाइम वगैरह सेट करने का, टेम्परेचर सेट करने के लिए अलग से होता है। शुगर मैंने इसमें नॉर्मल चीनी ली है फ्रेंड्स, इसको ग्राइंड नहीं किया है, शुगर पाउडर नहीं किया है, क्योंकि हम मिल्क यूज़ कर रहे हैं। तो मिल्क से आप इस तरह की शुगर, नॉर्मल शुगर ले सकते हैं। मिल्क में ये घुल जाएगी, मिक्स हो जाएगी। ऑयल, मिल्क और सिरका, चीनी, इन सबको हम मिक्स करेंगे और 2 से 4 मिनट इसको घुलने के लिए छोड़ देंगे। इतनी देर में हम केक टिन रेडी कर लेते हैं। केक टिन में ब्रश के साथ ऑयल लगाएंगे और सूखा मैदा डस्ट करेंगे। सूखा मैदा इसलिए यूज़ करेंगे ताकि केक इसमें चिपक ना जाए। अगर आपके पास बटर पेपर हो तो आप वो लगाएं, उससे भी
केक जो है चिपकता नहीं है। केक टिन आपके पास जो भी हो, 6 इंची, 7 इंची, 8 इंची, वही इस्तेमाल करें, इससे ज़्यादा बड़ा ना लें। मेरे पास ये 8 इंची है, मैं उसको यूज़ कर रही हूँ। कन्वेक्शन बटन को प्रेस करके 200 टेम्परेचर पर मैंने प्री हीटिंग के लिए माइक्रोवेव को स्टार्ट कर दिया है। इतनी देर में हम सारा बैटर जो है केक का रेडी कर लेते हैं। ऑयल, मिल्क और चीनी को थोड़ा सा आप फेंटते हुए स्पून से क्रीमी कर लें, मिक्स कर लें अच्छे तरीके से। आप अगर दूध नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं, कंडेंस मिल्क यूज़ कर रहे हैं, तो पाउडर चीनी यूज़ करें। थोड़ा सा इसमें वनीला एसेंस डालेंगे, 1/4 चम्मच बस, इससे ज़्यादा ना डालें। ड्राई इंग्रेडिएंट्स के मिक्स को वेट में मिक्स कर लेते हैं दूध में। दूध या चीनी का जो हमने मिक्स रेडी किया है उसमें स्पून के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें किसी तरह के कोई लंप ना आए, इस चीज़ का ध्यान रखें, कोई गांठें ना पड़े। स्पून से आप इसको अच्छे से मिक्स करें और बहुत ज़्यादा फेंटें ना। अगर हम केक के बैटर को ज़्यादा फेंटते हैं तो वो हार्ड हो जाता है, केक जब बनता है तो थोड़ा हार्ड हो जाता है। बस इसको जस्ट आपने मिक्स करना है ताकि सभी चीज़ें जो है एक साथ मिक्स हो जाएं। देखिए इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, ना बहुत ड्राई हो ना ही बहुत ज़्यादा रनिंग हो, ऐसा नहीं हो। अगर रनिंग होगा तो वो गीला रहेगा केक, और सूखा होगा तो क्रम्बल हो जाएगा। जब आप इसको केक टिन में डालें तो पोरिंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, आराम से ये ड्रॉप होना चाहिए इजीली, ऐसे नहीं। देखिए इस तरह से स्पून से जब आप ऊपर उठाते हैं तो कंटिन्यूसली नीचे आना चाहिए। केक टिन में हमने बैटर को ट्रांसफ़र कर लिया है, और ट्रांसफ़र करने के बाद केक टिन को 2-3 बार टैप ज़रूर करें ताकि इसकी जो इसमें एयर होगी वो थोड़ा निकल जाएगी और ये बैटर इक्वली इवनली सारे टिन में फैल जाएगा। बस इस तरह से इसको करके आप रख दें, और साथ ही आपने माइक्रोवेव इतनी देर में प्री हीट हो जाता है और इसके बाद हम इसको रख देंगे। देखिए मेरा 10 मिनट्स का ऑटो टाइम स्टार्ट होना है, ये 8 मिनट तक हो चुका है क्योंकि मेरे को प्रेपरेशन में थोड़ा सा 2 मिनट एक्स्ट्रा लगे हैं। तो इसको हम प्री हीटिंग में इस टाइम को काउंट करेंगे, यानी कि 6 मिनट तक हमारा प्री हीट हो गया है। और इसके बाद अब आगे हम अप बटन से टाइम सेट करेंगे 25 मिनट का, पूरा 25 मिनट का टाइम हम लगाएंगे। 25 मिनट्स में केक बहुत ही अच्छे तरीके से बेक हो जाता है अगर हमने इसको सही कंसिस्टेंसी का बैटर रेडी करके डाला है। 25 मिनट्स में आपका ये रेडी हो जाएगा 200 टेम्परेचर पर। हमने केक को रख दिया है। अब हम बटर में चॉकलेट पाउडर डालकर इसके लिए थोड़ी सी क्रीम रेडी कर लेते हैं जो हम केक के ऊपर लगाएंगे। बटर को बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पर लें। अगर बिल्कुल ठंडा है, फ्रिज में से निकाला गया है, तो उसको 5 सेकंड के लिए माइक्रोवेव कर लें, या फिर इसको पहले से निकाल कर रखें ताकि ये नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाए। नॉर्मल टेम्परेचर पर हो जाएगा तो ये बिल्कुल अच्छे से क्रीम की तरह मिक्स होगा। मिक्स करके इसको रख लें आप, और जब हम केक हमारा बिल्कुल रेडी हो जाएगा, बाहर निकालेंगे, तो हम इसको 5 सेकंड के लिए ही माइक्रोवेव में गरम करेंगे, मेल्ट करेंगे, और इमीडिएटली इसको थोड़ा सा उसके ऊपर, केक के ऊपर हम डालेंगे। आप विंडो पेन में से देख सकते हैं केक हमारा राइज होना शुरू हो गया है, देख सकते हैं आप। अभी हमारे देखिए 4 मिनट बाकी हैं। हम इसको 2 मिनट के रहने पर ओपन करके देखेंगे। एक चाकू या कोई भी टूथपिक जो होती है उसको डालकर इसमें इंसर्ट करके देखेंगे कि केक अंदर से गीला तो नहीं है। अगर गीला होगा तो चाकू गीला निकलेगा, अगर बिल्कुल ठीक से बन गया होगा तो वो बिल्कुल ड्राई आएगा और इजीली इंसर्ट होगा, इजीली बाहर आएगा। अभी 2 मिनट्स रहने पर मैं इसको ओपन करूँगी। आप देख सकते हैं केक को, ये देखिए टूथपिक डालकर हमने देखा है बिल्कुल साफ़ क्लीन बाहर आ रही है। तो हमारा केक जो है बिल्कुल रेडी हो गया है। जस्ट हम इसको जो 2 मिनट बाकी हमारे रह गए हैं
25 मिनट तक इसको कंप्लीटली रेडी होने के लिए छोड़ देते हैं। 25 मिनट्स के बाद इसमें जो एयर चलती है, एयर रोटेट होती है, उसको चलने दें। जब कंप्लीटली बंद हो जाए, एयर चलना भी बंद हो जाए इसके अंदर, वो गर्म हवा जो होती है वो भी इसको पूरी तरह से बेक होने में हेल्प करती है। तो उसके बाद ही आप केक को बाहर निकालें। देखिए केक को हमने निकाल लिया है और जस्ट 2 से 5 सेकंड के लिए हम बटर को मेल्ट कर लेते हैं। उसमें बटर जो क्रीम हमने रेडी की है, केक टिन की आप किनारों से देख सकते हैं केक को कि ये बिल्कुल इजीली वहाँ से सेपरेट हो चुका है। इट मीन्स हमारा केक जो है बहुत अच्छे से बन चुका है। चाकू से फिर भी हम चाकू को घुमाते हुए केक टिन से इसको थोड़ा अलग कर लेंगे और ठंडा होने पर 5 से 7 मिनट तक आप इसको नॉर्मल होने दें। उसके बाद आप इसको किसी भी प्लेट में निकालें। आप देख सकते हैं हमारा केक रेडी हो गया है। और ये क्रीम जो हमने रेडी की है, बटर और चॉकलेट पाउडर को मिलाकर हमने इसको बनाया है। व्हिप्ड क्रीम मेरे पास नहीं थी इसलिए मैंने वो नहीं बनाई है। इस तरह से भी हम केक के लिए रेडी कर सकते हैं। बटर में अनसाल्टेड बटर लें, ये इस चीज़ को ध्यान रखें। और इस तरह हम इसको जो हमने चॉकलेट चिप्स, जैम या वाइट मिल्क चॉकलेट मैंने ली है उसको बारीक कर लिया है, तो इससे उसको केक को हम गार्निश कर लेते हैं जो देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा। अब इसको हम 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे और थोड़ा ठंडा नॉर्मल टेम्परेचर आने पर इसको हम खाने के लिए सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स 10 मिनट के बाद मैंने इसको फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। आप देख सकते हैं केक हमारा पूरी तरह से तैयार हो चुका है। मैं आपको एक पीस काट कर इसका दिखा रही हूँ। ये आप देख सकते हैं, इसको थोड़ा प्रेस करके देखिए तो केक हमारा बहुत ही अच्छे तरीके से बन गया है। तो फ्रेंड्स माइक्रोवेव में कन्वेक्शन मोड पर बेक करके केक आप बना सकते हैं बहुत इजीली इसी तरीके से। तो फ्रेंड्स केक बनाइए और प्लीज़ कमेंट करें कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड प्लीज़ कीप ऑन वॉचिंग माई वीडियोज़। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।